तो जैसे 10 महीने से आप बेड रेस्ट कर रहे हैं, आपको काम की मैंने, उठने की, नीचे बैठने की मैंने, झुकने की मैंने, वजन उठाने की मैंने, तो कैसे कैसे मतलब जिंदगी कटेगी आपकी? परेशान हो गए थे इसलिए इनसे वगैरह का अपना देखा था, तब यहाँ पर आए थे। नहीं, आप जब काम ही छूट रहा आपका, जैसे आप काम कर रहे थे, जो काम ही करना बंद हो गया, तो ये बताइए, आप जवान हैं, अब मान के चलो जैसे ये हमारी माँ है या बहनें हैं, तो इन्हें इन्हें जैसे आपकी माँ है, बहनें, इन्हें मतलब कि हमने कमा के, या आपकी बच्चे हैं, इन्हें कमा कौन खिलाएगा? ये तो दिक्कत थी। ये बताया मुझे। बस थोड़ा सा इसका जवाब दें। आपको मतलब आपको तो रेस्ट कर दिया, तो आपका जैसा भी लग रहा है बेड में पड़े पड़े, और कहना में आपको झुकना भी नहीं है, वजन भी नहीं उठाना, और दौड़ना भी नहीं है, नीचे भी नहीं बैठना, तो काम भी कोई करना नहीं है, तो खाने को कौन देगा? बहुत परेशान थे, कोई तो उठा नहीं कर पा रहे। हैं? तो अब क्या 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 मना कर दी थी आपको? मुझे बैठने के लिए मना किया था, और? बैठने के लिए, और सोने के लिए, वजन उठाने के लिए। अच्छा ठीक है, अच्छा अच्छा अच्छा। अब तुम बैठने दो, नीचे बैठो, कोई बैठने में दिक्कत आ रही है, और झुकने में भी दिक्कत आ रही है, ठीक है? अच्छा, थोड़ा सा हमें ये कहेंगे, आपको बीमारी क्या बताएंगे तो हमें बताया जी, स्पॉन्डिलाइटिस में पूरी कमर में दर्द होता है, और ये यूं करके सांस लोगे तो सीने में दर्द होता है, छींक होगे सीने में दर्द होता है, खांसोगे सीने में दर्द होता है, ठीक है? आता है, और रोटी कम, धीरे धीरे खाना कम होता चला जाता है, और इंसान सूखने लगता है, इससे बोलते हैं स्पॉन्डिलाइटिस। हमने भी यही बताई मेरी बीमारी, तो हमारे यहाँ से आप खुश हैं? अच्छा, थोड़ा सा एक चीज होना यही थी, आप देखिए, आपसे ये डर मेरा ही होता है, स्पॉन्डिलाइटिस है, आपको इन्हें बताएं, इनका कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है? आपने वजन भी उठा लिया, आप नीचे भी बैठ लिया, आप भी लीजिए, ठीक? और आपकी बॉडी हल्की है, और आपकी अपनी दर्द वगैरह नहीं है, सांस लेने में दिक्कत है आपको नहीं है, आप सोच रहे हैं सारे काम करें, ठीक है? और आज से ही शुरू कर दो, ठीक है? आपको कोई रोक नहीं है, और कोई आपको परेशानी आती है उसकी नहीं है, ठीक है? आप खुश रहें, ठीक है?